गुड मॉर्निंग स्टूडेंट। गुड मॉर्निंग कैसे आप सब? अच्छे हैं। आपको पता है कौन सी एक्टिविटी करेंगे? हाँ जी, कौन सी? एनिमल वॉक। एनिमल वॉक। ठीक है, जानवर कैसे वॉक करते हैं, ठीक है, वो कैसे बाहर निकालते हैं, ठीक है। हाँ जी, पहले कौन से वाले पर करें, कौन से एनिमल पर करें? एलिफेंट पर, ठीक है। ठीक है, एलिफेंट कैसे करता है? वो कैसे अपनी सूंड हिलाता है? ऐसे, ठीक है। हाथी राजा कहाँ चले? हाथी राजा कहाँ चले? सूंड हिलाते कहाँ चले? सूंड हिलाते कहाँ चले? ऐसे अकेले अकेले करना, ठीक है। हाँ जी, बारी बारी से सभी, ठीक है। पहले आप हाथी राजा कहाँ चले? हाथी राजा कहाँ चले? यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे आप अभी करके बताओ कैसे। हाथी राजा कहाँ चले? हाथी राजा कहाँ चले? सूंड हिलाते कहाँ चले? सूंड हिलाते कहाँ चले? कान हिलाते कहाँ चले? कान कैसे हिलाते हैं? हाथी इतने बड़े बड़े होते हैं ना। हाँ जी, कान हिलाते कहाँ चले? कान हिलाते कहाँ चले? हाँ जी, वेरी गुड, ठीक है। आप करना भी, मैं बोलूंगी आप करना, ठीक है। हाथी राजा कहाँ चले? हाथी राजा कहाँ चले? सूंड हिलाते कहाँ चले? सूंड हिलाते कहाँ चले? कान हिलाते कहाँ चले? कान हिलाते कहाँ चले? हाँ जी, अभी फ्रॉग कैसे जंप करता है वो करेंगे। हाँ जी। हाँ जी, आप करते बताओ कैसे करता है। हाँ जी, ऐसे कौन करता है? लड्डू। हाँ जी, एक साथ करें, ठीक है। ये एक साथ कर बताओ, सभी बैठो। हाँ जी, very good। ठीक है, पीछे अभी पीछे, ये लाइन में खड़ जाओ, ठीक है। चैट की आवाज में खड़ कर बताओ कैसे अकेले अकेले कैसे करते हैं? म्याऊं। हाँ जी, और गाओ गाओ की बात। गाओ कैसे करता है? अकेले अकेले। आप बताओ ये किसकी पिक्चर, कौन से एनिमल की है? कैसे आवाज निकालता है? अच्छे। हाँ जी, टाइगर। ये किसकी? टाइगर। और ये पिक्चर? हाथी। हाँ जी, हाथी। हाथी कैसे सूंड हिलाता है? हाँ जी, हाथी राजा कहाँ चले? हाथी राजा कहाँ चले? सूंड हिलाते कहाँ चले? सूंड हिलाते कहाँ चले? कान हिलाते कहाँ चले? कान हिलाते कहाँ चले? मेरे घर भी आओ ना, मेरे घर भी आओ ना, हलवा पूरी खाओ ना, हलवा पूरी खाओ ना, हलवा पूरी खाकर हलवा पूरी खाकर कुर्सी पर बैठ जाओ। कुर्सी पर बैठ जाओ। और कुर्सी बोली और ये पिक्चर किसकी है? गाओ। ये कैसे बनती है? ये पिक्चर ठीक है। इंग्लिश में क्या कहते हैं इसे? और कैसे बात निकालती है? और ये पिक्चर हाँ जी, ये कैसे बात निकालता है? अभी हम दोबारा से फ्रॉग वाली करेंगे, ठीक है। अकेले अकेले आप सभी पीछे, पहले आप, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ सेंटर में, ठीक है। हाँ जी, चलो आप अक्षर बताओ। डड्डू छाल कैसे लगाते हैं? फ्रॉग छाल। हाँ जी, वेरी गुड। हाँ जी, बैक दोबारा से। हाँ जी, चलो आप। हाँ जी, यहाँ पे बैठ कर बैठ। हाँ जी, वेरी गुड। चलो अभी आप बैक दोबारा, बैक इस तरफ। हाँ जी, वेरी गुड। चलो अभी आप बैठ कर। हाँ जी, ऐसे कौन करता है?
इंग्लिश में हम क्या कहते हैं? फ्रॉग। हाँ जी, फ्रॉग। अभी आप करो। अभी आपकी टर्न।